जैसे कि हमने पिछले वीडियोस में देखा है कि स्नोरिंग क्या होती है, इसका रिलेशन स्लीप एपनिया से क्या होता है और ये क्या इफेक्ट करती है हमारे डेंटल हेल्थ पे। आइए अब जानते हैं इसके ट्रीटमेंट्स के बारे में। हेलो, आई एम डॉक्टर सरू मनचंदा फ्रॉम एब्सोल्यूट डेंटल केयर। तो अब हम जानेंगे इसको डेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे ट्रीट करते हैं। जब आप डेंटिस्ट के पास आते हैं तो वो आपके लिए एक स्पेशलाइज्ड माउथ गार्ड्स बनाते हैं जिनको मैंडिबुलर एडवांसमेंट डिवाइसेस भी बोलते हैं। ये कस्टम मेड होते हैं और इनका काम ये होता है कि ये आपके जॉ को आगे मूव करते हैं ताकि आपका एयरवे ब्लॉक ना हो। इसी तरह के टंग स्टेबलाइजिंग डिवाइसेस भी होते हैं जो आपकी टंग को रोकते हैं पीछे जाने से, जिसकी वजह से अगेन जो आपका एयरवे होता है वो ब्लॉक नहीं होता और उससे जो स्नोरिंग होती है काफ़ी रिड्यूस हो जाती है। So these are a alternative to the CPAP devices which are basically used in sleep apnea and snoring. And they are very effective, they are non-invasive and they are also portable. तो जो पेशेंट होता है वो उसको साथ में कैरी कर सकता है और उनसे उनकी स्लीप क्वालिटी भी इम्प्रूव होती है। तो अगर आपको या आपके किसी भी फैमिली मेम्बर को ये प्रॉब्लम हो रही है या आपको लग रहा है कि वो बहुत खराटे ले रहे हैं या स्नोरिंग कर रहे हैं, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या कोई क्वेरी है तो हम उसको सॉल्व कर सकते हैं या आप हमें DM भी कर सकते हैं ऑन द गिवन नंबर एंड वी विल कॉन्टैक्ट यू। थैंक यू।